कार दोस्तों, आज ये बात करने वाले हैं टाइपिंग कैसे सीखें और टाइपिंग आप लोगों की स्पीड कैसे बढ़ाएं, टाइपिंग कब कराई जाएगी, कैसे कराई जाएगी, ये पूरी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में बता दूंगा। तो बने रहिए हमारे साथ। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। तो सबसे पहले बात करें कि आप लोगों का जो टाइपिंग है कब होगी और टाइपिंग आप लोगों को कैसे सीखना है, क्योंकि टाइपिंग आप लोगों की फिजिकल होने के बाद आप लोगों की टाइपिंग भी बहुत ही जल्दी शुरू हो जाएगी। तो इसमें आप लोगों को अपनी टाइपिंग पर भी ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना है। तो टाइपिंग सबसे पहले कैसे सीखें ये आप लोगों को बता दें। तो आप लोग टाइपिंग के लिए या तो अपने मोबाइल से भी सीख सकते हैं, या आपके पड़ोस में या कहीं पर भी अगर साइबर कैफ़े है तो वहाँ पर जाके आप लोग अपनी टाइपिंग का कोर्स कर सकते हैं और अपनी टाइपिंग को बेहतर बना सकते हैं। इसके बाद बात करें आप लोगों की टाइपिंग जो है दो तीन प्रकार से आप लोग सीख सकते हैं। एक तो है आप लोग अपना कीबोर्ड घर पर ले आइए और मोबाइल से सीखिए, क्योंकि कीबोर्ड से ही आप लोगों की टाइपिंग शुरू होगी। और दूसरा है आप लोगों को मालूम है कि आप लोगों का फिजिकल होने के बाद आप लोगों का जो है रिटर्न भी शुरू हो जाएगा। तो आप लोगों को रिटर्न की तैयारी किस प्रकार करनी है और रिटर्न में आप लोगों को अच्छे अंक प्राप्त कैसे करने, तो आप लोगों के लिए मैंने एक बेस्ट खास ऑफर आप लोगों के लिए लाया हूं, जिसमें आप लोगों को मैं पीडीएफ भी दूंगा और नोट्स भी दूंगा। कैसे आप लोगों को ये मिलेंगे तो जानने के लिए बने रहिए वीडियो में। तो सबसे पहले आप लोगों को बता दें कि आप लोगों के टोटल सब्जेक्ट हैं। एक है आप लोगों का मैथ, रीजनिंग, हिंदी, कंप्यूटर और क्लरिकल एप्टीट्यूड। पांच आप लोगों के सब्जेक्ट हैं। पांचों सब्जेक्ट के मैं पीडीएफ और नोट्स दूंगा और आप लोगों के लिए ये केवल मात्र 99 रुपये में है। अभी ये ऑफर है, उस बाद में आप लोगों के ये 299 रुपये में हो जाएंगे। ये अभी 2 दिन के लिए आप लोगों को 99 रुपये में दे रहा हूँ। इस व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर देना। अगर आप लोगों को नोट्स चाहिए, आप लोगों को पूरे सिलेबस की पीडीएफ मिलेगी और नोट्स के साथ साथ टॉपिक वाइज आप लोगों को बताया, उसमें लिखा होगा, हैंड राइटिंग के हैं आप लोगों के नोट्स। मात्र 2 दिन का ऑफर है। अभी आप लोग इसको ख़रीद लीजिए, मैसेज करिए, आप लोगों को बताते हैं कंप्यूटर कोर्स और कंप्यूटर टाइपिंग कैसे सीखें। तो चलिए आप लोगों की टाइपिंग की बात करें तो आप लोग सबसे पहले अपनी टाइपिंग को इस प्रकार करिए कि, क्योंकि आप लोगों को मालूम है कि टाइपिंग में ही ज़्यादा से बच्चे बाहर होते हैं, टाइपिंग में बहुत बच्चे बाहर हो जाते हैं। तो इसी लिए आप लोग अपनी टाइपिंग पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि कम से कम 100% में से आप लोगों के 40% बच्चे टाइपिंग में ही छट जाते हैं। ये बात आप लोग ध्यान रखिए। तो आप लोग टाइपिंग अपने जनसेवा केंद्र हो या आप लोगों का या कंप्यूटर कहीं कोर्स कराया जा रहा हो, वहाँ पर आप लोगों को टाइपिंग वो आसानी से सिखा देंगे। आप लोग वहाँ अगर कोर्स करेंगे तो अपनी टाइपिंग भी आप लोगों की अच्छी हो जाएगी। या तो आप घर पर अगर आप लोगों के पास कंप्यूटर या लैपटॉप है तो कोई बात ही नहीं, फिर अपनी ये टाइपिंग करते रहिए। और मोबाइल से भी करना चाहते हैं तो आप लोग केवल एक कीबोर्ड ले आइए और आप लोगों की जो है टाइपिंग उसी से हो जाएगी। कीबोर्ड आप लोगों को ये मात्र 200 रुपये के आसपास में मिलेगा, ख़रीद लेना और मोबाइल से टाइपिंग अपनी करते रहना, क्योंकि टाइपिंग बहुत ही ज़रूरी है। टाइपिंग अगर आप लोगों की अच्छी नहीं होगी तो आप बाहर हो जाएंगे। फिजिकल और रिटर्न भी आप लोगों का फिजिकल और रिटर्न की मेहनत आप लोगों की कतई बर्बाद चली जाएगी। इसलिए आप लोग टाइपिंग पर भी ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दीजिए। और आप लोगों को अगर रिटर्न पास करना है 100%, अगर पेपर आप लोगों को पास करना है तो आप लोग अभी ये मैंने नंबर बताया, इस पर मैसेज कर दीजिए। आप लोगों को मात्र 99 रुपये में मिल जाएगा, वरना आप लोग बाद में पछताएंगे तो क्या फ़ायदा। और 2-3 दिन के बाद ये 299 का हो जाएगा। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बता दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। इसी प्रकार की वीडियो बनाता रहता हूँ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।